दोस्तों जब कभी भी हम लोग अपने लैपटॉप या पीसी से स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं या फिर विंडो कैप्चर करते हैं या फिर कोई ट्यूटोरियल देना होता है तो उसके लिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं या फिर लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं, तो हमारे लाइव स्ट्रीमिंग या फिर रिकॉर्डिंग में एक्सटर्नल वॉइस बहुत ज़्यादा आती है। जो नॉइज़ होती है, जिसको शोर कहा जाता है, वो बहुत ज़्यादा आता है। कभी पंखे की आवाज़ आ रही है, कभी रात के सन्नाटे की साय साय की आवाज़ आ रही है, कभी रोड पर चलती हुई गाड़ियों की आवाज़ आ रही है, खरखराहट आ रही है, या फिर कभी कभी किसी प्रकार की खरखराहट उसमें आती है, जो कि जब रिकॉर्ड कर लेते हैं वीडियो और जब व्यूअर के पास वो वीडियो पहुंचती है तो उसका इंप्रेशन एकदम पूरी तरीके से डाउन हो जाता है, क्योंकि व्यूअर को आपकी आवाज़ नहीं सुनाई देती है, बल्कि जो पीछे की नॉइज़ आ रही है वो कुछ ज़्यादा ही सुनाई देने लगता है। तो इससे आपका इंप्रेशन भी डाउन होता है और वीडियो की क्वालिटी भी गिर जाती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि जब कभी भी आप अपने पीसी या लैपटॉप से स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं या फिर लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं तो जो पीछे की एक्सटर्नल नॉइज आती है, या फिर घर में जैसे मान लीजिए कोई चम्मच गिर गया, स्पून गिर गया, या कोई कटोरी गिर गई या कोई ग्लास गिर गया, तो उसकी खन्न पन्न की आवाज जो आती है वो किस तरीके से खत्म करना है, किस तरीके से पूरी तरीके से उसको बंद करना है, वो सब कुछ आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है, क्योंकि आपको भी कभी ना कभी लाइव स्ट्रीमिंग करने की जरूरत जरूर पड़ेगी, आपको भी कभी ना कभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने की जरूरत जरूर पड़ेगी। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, बिना स्किप करे हुए वीडियो को देखिएगा। तो चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आप देख रहे हैं वन टेक्नोलॉजी, आइए कुछ नया जानते हैं। दोस्तों आ गया मैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की ओर। अब मैं आपको ले चलता हूँ OBS स्टूडियो की तरफ। OBS स्टूडियो यहाँ पर मैंने देखिए ओपन करके रखा है। आप जब इसको ओपन करते हैं तो आपके सामने भी कुछ इसी तरीके का इंटरफेस आता होगा। अब मैं आपको बताता हूं कि OBS स्टूडियो से रिकॉर्डिंग करते समय या फिर लाइव स्ट्रीमिंग करते समय आप एक्सटर्नल नॉइज को, यानी कि जो पीछे पंखे की आवाज़ होती है या फिर बाहर चलती हुई गाड़ियों की आवाज़ होती है या फिर रात के सन्नाटे की आवाज़ होती है, उसको आप कैसे यहाँ से गायब कर सकते हैं, पूरी तरीके से ख़त्म कर सकते हैं। चलिए सब कुछ आज मैं आपको इस ट्यूटोरियल में बताता हूं जल्दी से। तो आप लोग मेरे कर्सर की तरफ ध्यान देते रहिए। जहां आपका ध्यान कर्सर से हटा वहीं समझ लीजिए कि सारी चीज़ें आपसे छूट जाएंगी। तो आपको सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड पर जो पहला ऑप्शन सीन्स का दिख रहा है, यहाँ पर आपको एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग नाम का सीन क्रिएट कर लेना है, जैसे कि मैंने ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हुआ है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पर सोर्सेज में आ जाना है। आपको यहाँ पर कुछ सोर्स ले लेने हैं। प्लस के आइकन पर जा करके यहाँ से आप सोर्स को ऐड ऑन कर सकते हैं। मैंने कौन कौन से सोर्सेज को लिया है मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने लिया हुआ है स्क्रीन कैप्चर का, जो स्क्रीन कैप्चर आपको दिखाई दे रही है, ये वाला सोर्स लिया है। इसको मैंने अनहाइड करके रखा हुआ है, ओपन है। देखिए आंख वाला बटन है, ये ओपन है पूरी तरीके से। दूसरा सोर्स है मेरा विंडो कैप्चर का। कभी कभी मुझे विंडो को कैप्चर करना होता है तो इसको भी मैंने ओपन कर रखा है, मतलब कि हाइड कर रखा है, बंद कर रखा है अभी इस समय। तीसरा मैंने लिया है ऑडियो इनपुट का, जिसको मैंने एक नाम दे दिया है माइक नाम से इसको रीनेम कर दिया है। और मैं आपको बता दूं कि ये ऑडियो इनपुट वाला सोर्स है। मैं आपको दिखा भी देता हूं। प्लस वाले आइकन पर जब आप चलेंगे तो ऊपर की ओर आपको दिखाई देगा ऑडियो इनपुट कैप्चर। यही वाला मैंने सोर्स यहाँ पर लिया है। देखिए इसमें आइकन में माइक बना हुआ है, तो मैंने यहाँ पर इसके नाम को माइक लिख दिया है ताकि ये कंफ्यूजन ना क्रिएट करे। ठीक है। फिर चौथा मैंने लिया है टेक्स्ट वाला। बाकी आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा, आप लोगों को बताऊंगा माइक के विषय में, यानी कि ऑडियो इनपुट कैप्चर के विषय में, कि आप रिकॉर्डिंग करते समय और लाइव स्ट्रीमिंग करते समय अपनी एक्सटर्नल वॉइस को या एक्सटर्नल नॉइज को कैसे बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब आप यहाँ पर ऑडियो इनपुट कैप्चर लेते हैं, ठीक है, तो आपके यहाँ पर इधर राइट हैंड साइड पर इधर देखेंगे ऑडियो मिक्सर, जहाँ पर ये ब्लॉक बना हुआ है, ये देखिए ऑडियो मिक्सर वाला जहाँ पर है, तो इधर आपको दिखाई देगा ऊपर की ओर आपको डेस्कटॉप ऑडियो दिखाई दे रहा होगा, डेस्कटॉप ऑडियो 2 दिखाई दे रहा है। तो इन दोनों को ही मैंने ऑफ कर रखा है, आपको भी ऑफ करके रखना है। ये इस तरीके से आपको मिलेगा, ये इस तरीके से आपको मिलेगा। ठीक है। अब यहाँ से इसको ऐसे खींच करके आपको ऑफ कर देना है और इसको म्यूट कर देना है पूरी तरीके से। ठीक। और ये वाला भी आपको इसी तरीके से मिलेगा, डेस्कटॉप ऑडियो 2 भी आपको इसी तरीके से देखने को मिलेगा जब आप ऑडियो इनपुट कैप्चर को सोर्स को ऐड करेंगे। यहाँ पर इसको भी आप लोगों को इधर खींच करके ऑफ कर देना है और इसको यहाँ से वॉल्यूम को ऑफ कर देना है। फिर नीचे की ओर बढ़ते हैं तो यहाँ पर आपको माइक का ऑप्शन मिल रहा है। ये माइक इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि मैंने यहाँ पर जो ऑडियो इनपुट कैप्चर है उसका नाम माइक के नाम से रखा है। ठीक है। तो यहाँ पर आपको माइक का नाम दिख रहा है जो कि चल रहा है, जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे वैसे ये काम कर रहा है। फिर नीचे की ओर अगर आप बढ़ेंगे तो आपको माइक और ऑक्स का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा। ये ऑप्शन भी आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा। इस ऑप्शन को भी आपको खींच करके एकदम पूरी तरीके से कम कर देना है और इसको ऑफ कर देना है। चलिए ये तो हो गई यहाँ की सेटिंग, मतलब कि ऑडियो मिक्सर की सारी सेटिंग यहाँ पर हो गई है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, जो मेन चीज़ है, अभी यहाँ से आपका नॉइज़ ख़त्म नहीं होगी, अभी भी नॉइज़ आपकी कुछ ना कुछ तो ज़रूर आएगी। अब जब आप चाहते हैं कि आपकी नॉइज़ पूरी तरीके से ख़त्म हो जाए, कंप्लीटली कहीं से भी साए सू कुछ भी आवाज़ ना आए, कोई भी खरखराहट वरखराहट ना आए आपके वॉइस में, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको सिंपली चलना होगा ऑडियो इनपुट कैप्चर वाले ऑप्शन पर। ये जो इसका नाम मैंने माइक लिख रखा है, आपको ऑडियो इनपुट कैप्चर वाले ऑप्शन पर चलना है
और जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो ऊपर की ओर आपके सामने कुछ ऑप्शंस खुल जाएंगे, प्रॉपर्टीज, फिल्टर्स, डिवाइस वगैरह वगैरह। ठीक है, तो आपको यहाँ पर फिल्टर्स में पहुंचना है। फिल्टर्स वाले ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगी। इसको थोड़ा सा छोटा करके इस तरीके से ऐसे कर लीजिए। और मैं आपको बता दूं, अभी आपको दिखा भी देता हूं, मैं लाइव दिखा देता हूं। देखिए मैंने 3 फिल्टर्स यहाँ पर ऐड कर रखे हैं। मैं तीनों फिल्टर्स को यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, और जैसे ही मैं डिलीट करूंगा वैसे ही खरखराहट की आवाज़ हो सकता है आने लगे। यहाँ से इसको भी डिलीट कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर सारे फिल्टर्स डिलीट कर दिए हैं मैंने। हो सकता है कि अब यहाँ पर कुछ खरखराहट की आवाज़ आपको सुनाई दे रही हो। अब इस आवाज़ को कैसे खत्म करना है, कैसे हटाना, मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए आपको यहाँ पर प्लस का आइकन दिखाई देगा। इस प्लस वाले आइकन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक मेन्यू ओपन हो जाएगा और उसमें आपको साउंड फिल्टर्स दिखाई देंगे। ठीक है, इन साउंड फिल्टर्स को यूज करके आप अपनी एक्सटर्नल वॉइस को खत्म कर सकते हैं। अब मैं बताता हूं कि कौन कौन से फिल्टर्स आपको यहां पर लेने हैं। सबसे पहले आपको लेना है नॉइज सप्रेशन का। नॉइज सप्रेशन नाम के इस फिल्टर को आपको ले लेना है, पिक कर लेना है। ठीक है, पहले मैं सारे फिल्टर्स ऐड कर लेता हूं, फिर 1 बाय 1 आपको सब कुछ बताऊंगा। फिर दूसरा फिल्टर आपको यहां पर ऐड ऑन करना है नॉइज गेट का। यह है नॉइज गेट। ठीक है, देखते जाइए और समझते जाइए। इसको भी छोड़ देना है। फिर प्लस के आइकन पर फिर से आना है और फिर यहाँ पर आपको गेन वाले फिल्टर को ऐड ऑन करना है। ये देखिए हमारे पास तीनों फिल्टर्स आ गए हैं बखूबी। अब मैं आपको बताता हूँ 1 बाय 1 के तीनों फिल्टर्स क्या काम करते हैं। देखिए नॉइज सप्रेशन का जो फिल्टर होता है वो ये काम करता है कि आपकी जो एक्सटर्नल वॉइस है, जैसे पंखे की आवाज़ है या बाहर रोड पे कुछ खरखराहट हो रही है, कुछ टुन्न पुन्न खन्न पन्न कुछ बज रहा है या फिर गाड़ियां चल रही है, तो उसकी आवाज़ को ये खत्म करता है। ठीक है, नॉइज सप्रेशन वाला। और मेथड पर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको 2 ऑप्शन भी देखने को मिलते हैं, स्पीक्स लो सीपीयू यूजेज और लो क्वालिटी RN नॉइज गुड क्वालिटी मोर सीपीयू यूजेज। तो आपको RN नॉइज गुड क्वालिटी वाले पर ही क्लिक करके रखना है, मतलब कि जो डिफॉल्ट सेटिंग होती है उसी को रखना है, कोई भी छेड़छाड़ी नहीं करनी है। फिर चलते हैं दूसरे वाले ऑप्शन पर, यानी कि दूसरे फिल्टर पर जिसका नाम है नॉइज गेट। नॉइज गेट पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर खुल जाएंगे, जैसे कि क्लोज थ्रेशोल्ड है, ओपन थ्रेशोल्ड है, अटैक टाइम है, होल्ड टाइम है, रिलीज टाइम है। यहाँ पर जो भी चीज जैसी है इसको एज इट इज पड़े रहने देना है, इसके साथ भी कोई छेड़खानी नहीं करनी है। अगर आपको लगता है कि आपके एक्सटर्नल वॉइस ज्यादा है, कुछ ज्यादा नॉइज आ रहा है, तो आप इसको घटा बढ़ा करके अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। अब मैं आपको बता देता हूं कि नॉइज गेट क्या काम करता है। नॉइज गेट का फिल्टर ये काम करता है कि जैसे मान लीजिए कि आप लगातार बोलते चले जा रहे हैं विदाउट एनी ब्रेक, मतलब कोई भी ब्रेक आप नहीं ले रहे हैं, और जैसे मान लीजिए कि आपने 1 सेकंड या 2 सेकंड का या 1 मिनट का, आधे मिनट का आपने ब्रेक लिया या 10 सेकंड का आपने ब्रेक लिया, जैसे मान लीजिए इस तरीके से। तो जैसे मान लीजिए कि इस तरीके से आप ब्रेक लेते हैं, थोड़ी देर के लिए अगर आप चुप होते हैं तो जहां पर आप चुप होते हैं वहीं पर आपको साए साए की आवाज सुनाई देने लगती है। तो जब आप नॉइज गेट नाम के फिल्टर को यूज करेंगे तो आपकी ये जो साए साए वाली आवाज है पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी, पूरी तरीके से बंद हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, आपको इसके सेटिंग्स को नहीं छेड़ना है। अगर आपको लगता है कि कुछ ज्यादा दिक्कत आ रही है तो आप इसको ऊपर नीचे करके एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूं थर्ड साउंड फिल्टर के विषय में, जिसका नाम है गेन, और ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल फिल्टर है। इसका क्या रोल होता है? इसका रोल ये होता है, जैसे मान लीजिए कि आपकी आवाज बहुत ज्यादा स्लो है, आप धीमे धीमे बोलते हैं, आप धीरे धीरे बोलते हैं, आपकी वॉल्यूम कम है। ठीक है, मैं स्पीड की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं आपके वॉल्यूम की। जैसे मेरा वॉल्यूम हमेशा हाई रहता है, मैं हाई पिच पर बात करता हूं, आपकी पिच मान लीजिए लो है, तो गेन का क्या काम होता है, आप इसको अगर जैसे बढ़ा देंगे या फिर इसको एज इट इज रखेंगे तो ये आपकी अगर धीमी आवाज है उसको भी इनहेंस करके, मतलब कि इंक्रीज करके प्रेजेंट करता है आपके व्यूअर्स को, मतलब कि आउटपुट जो इसका होगा बढ़िया निकलेगा, तेज निकलेगा। अगर आप बहुत ज्यादा धीमे बोलते हैं तो आप इसको इंक्रीज भी कर सकते हैं, इस तरीके से आप इसके डेसिबल्स को इंक्रीज कर सकते हैं। इसको इंक्रीज करने से क्या होगा, आपकी आवाज कुछ ज्यादा ही तेज हो जाएगी। आप नीचे की ओर जरा ध्यान देंगे तो जो माइक का ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है, जो कि है ऑडियो इनपुट कैप्चर 1, वहां पर आप देखिए जो मैं बोल रहा हूं, जैसे मैंने गेन को हाई किया ये पूरा रेड दिखाई दे रहा है, इसके पहले ये ग्रीन और येलो दिखाई दे रहा था। और अगर आपको अभी भी यकीन नहीं हो रहा है तो मैं देखिए गेन को कम करके आप लोगों को दिखाता हूं। गेन को जैसे ही कम करते हैं, देखिए 0 पर जैसे था जो डिफॉल्ट सेटिंग थी, ये देखिए फिर से वही आ गया ना, ग्रीन और येलो दिखाई देने लगा। और अगर अब मैं इस गेन को बढ़ा देता हूं पूरी तरीके से तो यहाँ पर ग्रीन येलो रेड तो एकदम नहीं दिखाई देगा, सिर्फ रेड ही रेड दिखाई देगा। और मैं आपको बताऊं कि अगर मैं इसको पूरी तरीके से कम कर देता हूं तो अब रेड नहीं दिखाई देगा, जो मेरी आवाज है वो भी स्लो हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो इसको 0 पर ही रखते हैं, जो डिफॉल्ट सेटिंग थी उसी पर रखते हैं। बाकी आप लोग अपने अकॉर्डिंग इसको सेट कर लीजिएगा, जो भी आपको सुटेबल लगे या कंफर्टेबल लगे।
ठीक है, इसको मैं अभी फिलहाल 0 पर ही इसको सेट कर देता हूं, जो इसकी डिफॉल्ट सेटिंग थी। फिर इतना सब कुछ करने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली क्लोज कर देना है। देखा आप लोगों ने कि किस तरीके से आप अपनी स्क्रीन रिकॉर्ड करते समय या फिर लाइव स्ट्रीमिंग करते समय पीछे से आने वाली एक्सटर्नल नॉइज को किस तरीके से आप खत्म कर सकते हैं सिर्फ 3 फिल्टर्स की मदद से। और ये तीनों साउंड फिल्टर्स बहुत ही ज्यादा कमाल के हैं, अमेजिंग फिल्टर्स हैं। तो दोस्तों वीडियो को मैं यहीं पर एंड करना चाहूंगा। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूं वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इस वीडियो से आप लोगों को पूरी तरीके से जानकारी मिल गई होगी कि आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय या फिर लाइव स्ट्रीमिंग करते समय पीछे से आने वाली एक्सटर्नल नॉइज को किस तरीके से खत्म कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स और व्यूज जरूर ड्रॉप करिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करके उसको ऑल पर क्लिक कर लीजिए, ताकि मेरी लेटेस्ट और आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल, थैंक यू।